हेलो गाइस, देख रहे हैं इस पेशेंट को। देखिए कमर के दर्द, ऐसे कमर में दर्द है, इसको बोल सकते हैं बैक पेन। ठीक, देखिए इनको ट्रीटमेंट कैसे किया जाएगा। जो देख रहे हैं, देखिए बहुत दूसरे दूसरे ढंग से कर प्रैक्टिस का ट्रीटमेंट किया जाता है। और लेकिन रिलीफ बहुत होता है, ये बात को हम समझते हैं। देखिए, देख रहे होंगे, यह देखिए भैया हो, सब्सक्राइब जरूर कर। अगला वीडियो देखे वो कैसे कैसे